गाइस ये क्लासिक 350 है BS6। इसका है ना गाइस साइलेंसर चेंज करने का, देखो स्टॉक है ना इंदौर ही लगाने का। देखो चलो गाइस ये वाला निकालते हैं और ये वाला डालते हैं। ये देखो गाइस इंदौर साइलेंसर बैठा दिए, साउंड चेक करो गाइस। प्रॉपर ओल्ड बुलेट का कैसा आवाज़ आता ना, डुक डुक साउंड ऐसा आ रहा है।